जी हाँ, धूम धड़ाका तो होगा जब T20 क्रिकेट का एक्शन आपको देखने को मिलेगा और मुकाबला है भारत और पाकिस्तान के बीच। एक्साइटेड फैंस हैं, हम भी एक्साइटेड है, फुल हाउस है। आप देख सकते हो कि दर्शक इतने डिले होने के बाद भी हार नहीं माने, वहां पे वेट किया उन्होंने। लेट्स प्ले। पहली गेंद के लिए हो जाइए तैयार। नई बॉल किसके हाथ में है? रेणुका ठाकुर के। करीबी मामला, अभी तक एक भी रन नहीं मिला। पारी किनारा और पहली सफलता लीजिए। विकेट ले ली है मेघना सिंह ने और वापस जाना पड़ेगा डगआउट इरम जावेद को। खाता नहीं खुला है पाकिस्तान की टीम का। और कहा कि मुझे भी क्रिकेटर बनना है, मुझे गेंदबाजी करनी है। इस बीच रन आउट मिल जाएगा और पहुंच गई साथ साथ रेणुका ठाकुर को भी ले चली। वहां पे हरमन फील्डर थे तो थोड़ा जल्दबाजी दिखाना ही था बल्लेबाज। दीप्ति शर्मा को लाएंगे गेंदबाजी के लिए। अच्छी फील्डिंग, लाजवाब फील्डिंग, रन आउट का मौका भी हो सकता था। क्या ये विकेट है? रेणुका ठाकुर को और यस्तिका भाटिया को तो लगता है कि विकेट मिल गई। Okay, can you just play that back for me? Just want to नॉट आउट कर रेणुका ठाकुर अपना तीसरा ओवर शुरू करती है। हवाई रुख अपनाया है और 4 रन मिल जाएंगे। खासा प्रेशर बन रहा था मुनीबा के ऊपर क्योंकि 13 गेंदें से पहले खेल चुकी थी। आखिरकार रिलीज शॉट ढूंढा रेणुका ठाकुर के ऊपर। इस बार ऑन साइड पे बाउंड्री राइडर है लेकिन गेंद से बहुत दूर। 4 और मिड विकेट की दिशा में। आखिरी ओवर है ये पावर प्ले का, वो भी भारत बनाम पाकिस्तान जैसे मैच में। छोटी गेंद, टॉप एज मिला लेकिन फिर से कोई फील्डर वहां मौजूद नहीं। 4 रन और दिशा बिल्कुल सटीक थी। छका दिया था मुनीबा को, किस्मत ने साथ दिया। अब एक बार फिर से हवा में बॉल है, कैच करने के लिए डाइव लगाई, पहुंच नहीं पाई। रिस्क तो लेना होगा। अगर पाकिस्तान को 120-25-30 का स्कोर चाहिए और ऐसे स्ट्रोक्स खेले हैं तो जरूर 120-25 बन सकते हैं। बहुत ही शानदार एक तरह से आड़ा मारा अक्रॉस द लाइन, लेकिन बाउंड्री लाइन के बाहर बचा हुआ है मेघना के 2 ओवर। बाकी सब ओवर स्पिनर्स को डालने पड़ेंगे। बड़ी अपील है एबीडब्ल्यू के लिए, कम इन फ्रंट, एक बड़ा विकेट मिला। कप्तान बिस्मा क्या बात, रिव्यू लिया है क्योंकि सेटल बैटर है और अगर लक उनके साथ होती है मुझे। Okay, ball tracking, pitching in line, impacts in line, wickets hitting, back to... खेलती तो बेहतर होता लेकिन अगर मगर की अब कोई गुंजाइश नहीं। एक और विकेट आसानी से, अभी नींद में भी ये कैच पकड़ लेती इसलिए राना। हटके एक बार फिर से वही प्रयास, अब जेनी नहीं पहुंच पाएगी। लॉन्ग लेग करने का प्रयास है, बॉल आसमान में और फिर जेनी के हाथों में। एक बार फिर से विकेट चटकाई है रेणुका ने और रौनक लाई है। अभी पहुंच सके, ये है बड़ा सवाल। फिलहाल तो काउंटी बॉक्स में पहुंच गई है वेदा कृष्णमूर्ति मेरे साथ। मैं रमन बनोट और पहले ही गेंद पर 13वें ओवर की चौका आलिया के नाम। जब अंतिम ओवर में आपको एक बड़े हिटर की जरूरत थी। लेग की अपील है लेकिन नॉट आउट। पॉइंट ऑफ कांटेक्ट शायद स्टंप की लाइन के बाहर था। क्या यहां पे रिव्यू लेंगे? शायद लेडी रिव्यू ले लिया है। 5 सेकंड बचे थे डीआरएस टाइमर पे, पर रिव्यू मांग लिया है इस डिसीजन पे। Pitching outside, impact is umpire's call. Wickets are hitting, so we go back to on field, please. Lauren, stay with your decision. Signal not out now. Thank you. अंपायर ने रिव्यू मांगा था चेक करने के लिए कि कहीं रन आउट है तो नहीं। और स्टंपिंग के लिए मांग है यहाँ पे और शायद एक बार फिर थर्ड अंपायर को रिव्यू करना पड़ेगा। Okay, ball in hand, and play through for me, please. Play through. Okay, so ये नॉट आउट का निर्णय आएगा। यस, राधा यादव से ये थोड़ा धीरे था। ये रन आउट का मौका, और इसमें तो इतना समय था कि इंतजार करके भी बेल हटा सकती थी। वही किया शफाली वर्मा ने। इसलिए 16 और 18 उनके नाम और 4 ओवर का स्पेल देखने को मिल सकता है उनसे। 4 रन मिल जाएंगे। ऐसा लगा नहीं था जब शॉट खेला था कि चौका होगा, पर बिल्कुल सीधा खेला। इसके डाला था। अच्छी बॉलिंग प्रदर्शन। इनफील्ड को एक बार पार करा दे तो 4 तो मिलेंगे। ओवर को समाप्त किया बाउंड्री के साथ। सिंगल डायरेक्ट हिट और ये करीबी मामला हो सकता है। 3 स्टंप्स थी एम करने के लिए मिड ऑफ। yeah, so wickets are broken. I am ready to make my decision. मिडल के बीच ये डिसीजन आएगा आउट का। आखिरी गेंद इस ओवर की। ओह, क्या ये कॉटन बॉल्ड है? अपील तो कर रही है शफाली For वर्मा। me, please, director. Thanks. Yeah, fingers under the ball. Can you zoom in on that for me, please? बस कोई वजह नहीं है डिसीजन बदलने का, तो सॉफ्ट सिग्नल आउट का था। आउट का ही सिग्नल रहेगा। कुछ एफर्ट स्टंपिंग होगी ये, बिल्कुल जी हाँ। हाइब्रिड सतह है ये जिस पे मुकाबला खेला जा रहा है। डाउन द ट्रैक सिंगल तो मिलेगा ही क्या? 2 की तलाश होगी जी हाँ। और रनआउट का भी मौका है, विकेट होनी चाहिए, बिल्कुल होगी। एक और रनआउट आज की पारी में पाकिस्तान के लिए। ये अनाम अमीन बल्लेबाजी करने के लिए आई हैं और विकेट आखिरी गेंद पर पारी की। राधा यादव सफलता प्राप्त करती हुई अपने तीसरे ओवर की आखिरी गेंद पर, जो पारी की भी आखिरी गेंद थी, और 99 पर सिमट गई है पाकिस्तान की पारी। पारी की शुरुआत पाकिस्तान के बॉलिंग की। पहली बॉल शफाली के सामने, हल्की सी मूवमेंट मिली है, करीबी मामला था लेकिन पहला रन ये भारत का। काउंटी बॉक्स में मेरा नाम है कृष्ण, स्वागत करता हूं एक बार फिर से वेदा कृष्णमूर्ति का। चाहेंगे आज बड़ा शॉट इसी बीच स्मृति मांदना का पहला छक्का भारतीय पारी का स्मृति मांदना के बल्ले से, बट गैप नहीं मिल रहा ऑफ साइड पे। इस बार फिर से वही जगह पर रन बटोरे स्मृति मांदना ने। 4 रन और जड़ दीजिए 12 बिना किसी नुकसान के। लीजिए
आपने जिक्र किया स्मृति मांद्रा की स्ट्रोक मेकिंग का, एक और मुजाहिरा, क्या कला दिखाती है, एक चित्र बनाती है। खेला है तो इसलिए कंफर्टेबली कवर्स के ऊपर से बॉल मारने में सक्सेसफुल रही है। अच्छी लय में लग रही है, पहले मैच में भी बड़ी अच्छी लय में लग रही थी, बट उन्होंने विकेट थ्रो किया था यहाँ पे। कमाल का शॉट, देखिए, लुत्फ उठाइए, हर बार रिप्ले देखेंगे, हर बार आप सराहना करेंगे स्मृति मांद्रा की। ऑफ साइड पे कहते हैं कि स्मृति मंदाना बहुत अच्छे से खेलती है, बट ये उनका फेवरेट शॉट है जो पिकअप पुल जो फील्ड के साथ खिलवाड़ कर रही है स्मृति। इस बार गैप ढूंढ निकाला, जैसे सुई में से धागा डालते हैं वैसे ही 25 पे है भारत का स्कोर 99। पहला बड़ा शॉट खुलकर खेला शेफाली वर्मा ने, संकेत दिया अपने आक्रामक रवैये का। ये तो पिकअप शॉट था, अपना पावर दिखा रही है शेफाली वर्मा। अगर आप देखोगे तो बॉल पिच होके जब शिन हाइट पे आया वहां पे उन्होंने मारा है बॉल। कैच की मांग है, टॉप एज हुआ था लेकिन इनफील्ड के पार 4 रन और भारत की टीम के लिए 12 रन आ चुकी है। आखिरी बॉल, क्या शेफाली वर्मा एक और बाउंड्री के लिए जाएगी? जी हाँ, बिल्कुल गई, इस बार मिड ऑफ के ऊपर से चौके पे चौका, बेहतरीन ओवर, 41 रन है 4 ओवर के बाद भारत के।